हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, जो भी लोग 2022 में ड्यूक 200 bs6 को बाई करने का सोच रहा है, उसके लिए मेरी वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इसमें मैंने इस पूरी ड्यूक 200 का वॉक अराउंड दिया हुआ है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। Through the highways and on we'll go. गाइस, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। गाइस, अगर अपना चैनल ग्रो कर जाता है तो अपन पक्का अच्छा मोटो व्लॉग लेके आएंगे। 2022 में जो भी ड्यूक 200 bs6 को प्लान करने का सोच रहा है, मेरी वीडियो उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। और जो भी भाई को जिस थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मैं आप लोगों को रिप्लाई दे दूंगा और ड्यूक के बारे में बता दूंगा। तो गाइस, होप करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। होप अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, और जो भी अपने बात होगी आपके वैल्यूएबल कमेंट मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा। तो थैंक यू सो मच गाइस।